वेलकम टू अब्बास ज़ोहरा ऑफिशियल। आज हमारे पास आई है स्कूटी सुपर पावर। इसका फ्रंट और बैक व्हील थ्रू करवाए हैं हम लोगों ने और इसके फ्रंट जंप खोले हैं, वो रिपेयर करेंगे इंशाल्लाह। दोनों सीलें लीक थी इसकी, चेक कराता हूँ आपको। ये फ्रंट जंप दोनों खोल चुके हैं हम लोग। ये दोनों सीलें नई डालेंगे और ऑयल भी नया डालेंगे इंशाल्लाह। और इसके ब्रेक शू हैं, ट्यूनिंग है, ऑयल है हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह। स्कूटी हो गई 70 हो गई 125 हो गई, कंप्लीट काम होता है। इसके जो ब्रेक शू हैं वो 70 के और इसके दोनों सेम ही होते हैं। आप 70 के भी यूज़ कर सकते हो, कोई फ़र्क नहीं होता। इसका एयर फ़िल्टर हम यही वॉश करके लगा देंगे इंशाल्लाह। एयर फ़िल्टर हम लोग चेंज नहीं करेंगे, ये एयर फ़िल्टर लगा हुआ है इसका सामने की साइड पे।